हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज का वीडियो लेकर आया हूँ कॉक यानी खांसी से संबंधित। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर व्यक्ति तक यह वीडियो पहुँचे और वह व्यक्ति अपने सेहत से संबंधित जागरूक हो, अपने सेहत का रख रखाव कर सके। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। कॉक यानी खांसी से संबंधित सबसे पहले हम लोग जानेंगे इस रोग का इंट्रोडक्शन यानी परिचय। तो इस रोग का परिचय है, इस बीमारी में रोगी बार बार खांसता रहता है। सूखी खांसी और सीली खांसी दो तरह के होते हैं। सूखी खांसी में बलगम नहीं निकलता है और सीली खांसी में खांसने पर मुंह द्वारा बलगम निकलता है और यह रोग मौसम बदलने पर भी प्रभावित करता है, यानी अचानक मौसम में परिवर्तन हो जाने के कारण भी खांसी उत्पन्न होती है। तो यह रोग का यह इंट्रोडक्शन था यानी परिचय। आइए आगे बढ़ते हैं। अब जानते हैं इस रोग का इटियोलॉजी यानी कारण। तो प्रथम कारण है मुंह, नाक तथा गले में धुआं एवं धूल के प्रवेश कर जाने पर भी खांसी उत्पन्न होती है और अत्यधिक धूम्रपान का प्रयोग करने के कारण भी खांसी उत्पन्न होती है और मौसम में अचानक परिवर्तन के कारण भी खांसी उत्पन्न हो जाती है। खांसी यह एक रोग है और दूसरे रोग का कारण भी माना जाता है। खांसी स्वयं एक रोग है और दूसरे रोग का कारण भी माना जाता है। तो इस रोग का यह इटियोलॉजी था यानी के कारण। आइए अब जानते हैं इसका सिम्टम्स, लक्षण। सूखी खांसी का ड्राई कॉक यानी सूखी खांसी। सूखी खांसी में खांसने के बाद बलगम नहीं निकलता है। रोगी बार बार खांसता रहता है और रोगी को खांसी के कारण गला, छाती, पेट और सिर में दर्द रहता है। कभी कभी रोगी को बुखार, मुख की शुष्कता तथा प्यास की अधिकता महसूस होती है। रोगी का मुंह का स्वाद कड़वा हो जाता है। रोगी की आवाज़ मोटी हो जाती है, यानी खांसने के कारण रोगी का आवाज़ मोटी हो जाती है। तो यह था सिम्टम्स खांसी का और सूखी खांसी का। आइए आगे बढ़ते हैं। सीली खांसी यानी बलगम युक्त खांसी। सीली खांसी में रोगी को बार बार खांसी आती है। खांसने के बाद बहुत सारा गाढ़ा कफ निकलता है। सूखी खांसी और सीली खांसी दोनों स्थिति में खांसी होती रहती है। खांसते खांसते रोगी के सिर एवं छाती में दर्द भी हो जाता है। रोगी की भूख कम जाती है। बलगम के बार बार निकलने से गला छिल जाता है, यानी बार बार खांसने से, बार बार बलगम आने से गला छिल जाता है और बलगम के साथ खून यानी ब्लड भी आने लगता है। तो ये था सिम्टम्स कॉक यानी खांसी का। अब आइए इसका सेफ्टी जानते हैं यानी बचाव। इस स्थिति में रोगी को ठंडी चीज़ें ना खिलाएं तथा ठंडे चीज़ों से बचाएं और पीने में गर्म पानी का प्रयोग करें। मरीज को गर्म दूध का सेवन कराएं। इससे रोगी को, मरीज को आराम मिलता है और लाभ मिलता है। इस स्थिति में रोगी को गर्म पानी का प्रयोग करवाएं और मरीज को गर्म दूध का सेवन कराएं, जिससे रोगी को आराम मिलता है, लाभ मिलता है। तो यह था कॉक यानी खांसी का इंट्रोडक्शन, इटियोलॉजी, सिम्टम्स। यह मैंने तीनों बताया। नेक्स्ट वीडियो में दूंगा, वो उस वीडियो में कॉक यानी खांसी से संबंधित ट्रीटमेंट का वीडियो दूंगा। तो ऐसे वीडियो के लिए, जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें और यह वीडियो को हर व्यक्ति तक पहुंचाएं ताकि सेहत से संबंधित हर व्यक्ति जागरूक हो। ओके, बाय।